હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકટેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ સાત વિષય હિન્દીની સ્વધ્યન પોથીનો પાઠ એક બેટી પાઠ એકના સ્વધ્યન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ એક બેટી प्रश्न नंबर एक सही विकल्प के सामने चौरस में सही का निशान कीजिए सवाल नंबर एक दूसरों का सहारा बनने के लिए बेटी क्या करेगी जवाब थशे अपना विकास करेगी सवाल नंबर बे अपने पांव चलकर बेटी क्या करेगी जवाब थसे दुनिया को देखेगी सवाल नंबर त्रण तीतली बनकर बेटी क्या करेगी जवाब थसे हवा को चूमेगी चार तारा बनने का मतलब क्या होता है जवाब थे तारा बनने का मतलब श्रेष्ठ बनना होता है सवाल नंबर पांच हवा को चूमने का अर्थ है जवाब थसे मंजिल को पाना अपने पांव चलने का अर्थ है आत्मनिर्भर बनना सात काव्य में कुसुम के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त किया गया है जवाब थसे फूल शब्द आठ विलोम शब्द की गलत जोड़ फूल का कुसुम विलोम नहीं होता यह गलत है सवाल नंबर नौ आकाश के लिए काव्य में कौन से शब्द का प्रयोग किया गया है जवाब थशे गगन त्यारबाद प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक बेटी सहारा बनने के लिए क्या करेगी जवाब थे बेटी सहारा बनने के लिए पढ़ लिख कर आगे बढ़ेगी वह अपने पैरों पर खड़ी होगी इस तरह सहारा बनने के लिए पहले बेटी अपने को सहारा देने लायक बनाएगी सवाल नंबर बे बेटी धरती पर उजियारा कैसे करेगी जवाब थे जिस तरह आकाश में चांद चमकता है उसी तरह मैं धरती पर चमकूंगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाऊंगी चारों ओर मेरा यश फैलेगा इस तरह बेटी धरती पर उजियारा करेगी सवाल नंबर त्रौ बेटी दुनिया को कैसे समझना चाहती है जवाब तश बेटी मेहनत कर पढ़ाई करेगी और अपनी बुद्धि का विकास करेगी वह लोगों के कार्यों और व्यवहारों को देखेगी इस तरह बेटी दुनिया को समझना चाहती है सवाल नंबर चार बेटी फूल जैसी सुंदर बनकर क्या करना चाहती है जवाब थश जिस तरह बाग में सुंदर फूल खिलते हैं उसी तरह मैं दुनिया रूपी बगीचे में खिलूँगी और अपने कार्यों से जीवन में सुगंध फैलाना चाहती है सवाल नंबर पाँच बेटी क्या क्या बनने की अभिलाषा करती है बेटी तारा बनना चाहती है वह धरती पर चांद की तरह चमकना चाहती है उसकी इच्छा दुनिया रूपी बाग में खिलने वाला फूल बनने की है वह तितली बनकर हवा को चूमना चाहती है इस तरह बेटी के दिल में कई तरह की तमन्नाएं हैं। प्रश्न नंबर बे ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सोच कर लिखिए सवाल नंबर एक आप पढ़ना लिखना क्यों चाहते हैं अँ ते श्या भणवा मागो छो तो लिखवा आजकल पढ़ाई का बहुत महत्व है पढ़ लिख कर हम अच्छी तरक्की कर सकते हैं जीवन में आगे बढ़ सकते हैं पढ़ लिख कर हम अच्छी नौकरी कर सकते हैं इसीलिए पढ़ना लिखना जरूरी है सवाल नंबर बे आत्मनिर्भर बनने के लिए आप क्या करेंगे जवाब में लिखीशू आत्मनिर्भर बनने के लिए हम पढ़ाई करेंगे हम अपनी योग्यता के अनुसार कोई काम करेंगे हमारा काम भले छोटा हो परंतु हम उसमें सफल होने की पूरी कोशिश करेंगे सवाल नंबर त्रण आप बड़े होकर अपने परिवार की उन्नति के लिए क्या क्या करेंगे जवाब में लखी शिकाय बड़ा होकर मैं अपंगों का डॉक्टर बनना चाहता हूँ मैं देखता हूँ कि तरह तरह की दुर्घटनाओं के कारण देश में अपंगों की संख्या बढ़ती जा रही है लाचार अपंग अपना ठीक से इलाज भी नहीं करा सकते बहुत से अपंगों को भीख मांगकर पेट भरना पड़ता है समाज में अपंगों को कोई सम्मान नहीं देता वे बेचारे आंसुओं के पूट पीकर जीते हैं मेरा प्रयत्न होगा कि अपंगों की अपंगता मिट जाए और वे भी अपने बल पर जी सके सवाल नंबर चार बेटी की तरह आप किसी का सहारा बनने के लिए क्या क्या करेंगे जवाब में लखीशूँ बेटी की तरह मैं किसी का सहारा बनने के लिए पहले स्वयं को सहारा देने लायक बनाऊंगा मैं खूब पढ़ूंगा और फिर धन कमाऊंगा धन से मैं दूसरों की मदद करूँगा मैं गरीब विद्यार्थियों की पढ़ाई लिखाई में पूरी मदद करूँगा लाचार मरीजों के इलाज का प्रबंध करूँगा बेरोजगारों को कोई ना कोई काम दिलाऊँगा इस तरह दूसरों को सहारा देने की मैं पूरी कोशिश करूँगा सवाल नंबर पाँच आप अपनी मंजिल पाने के लिए क्या क्या करोगे जवाब म लखीशू मैं अपनी मंजिल को पाने के लिए मेहनत करूंगा यदि मुझे कभी असफलता मिले तो उससे हताश होने की वजह मैं फिर से कोशिश करूंगा और अपनी मंजिल तक पहुंचूंगा। सवाल नंबर छः आप इस कविता के लिए एक मज़ेदार शीर्षक सुनाइए साथ में यह भी बताइए कि आपने ये शीर्षक क्यों रखा तेना जवाब में लखी शिकाय मैं इस कविता को नारी की शक्ति शीर्षक देना चाहूंगा क्योंकि इस कविता के द्वारा हमें आज की नारियां क्या क्या कर सकती है उसके बारे में बताया गया है इसीलिए यह शीर्षक मुझे उचित लगता है सवाल नंबर सात इस कविता की कौन सी पंक्ति आपको सबसे अच्छी लगी क्यों जवाब में लिखी शिकाय पढ़ूंगी लिखूंगी मैं मेहनत करूंगी अपने पांव चलकर मैं दुनिया को देखूंगी दुनिया को देखूंगी मैं दुनिया को समझूंगी आ पंक्ति मने खूबज गमी आवृत तक આવી રીતે તમને કઈ પંક્તિ ગમી તે અહીંયા લખવાનું છે અને શા માટે ગમી તે લખી શકાય મુજે એ પંક્તિ બહુ અચ્છી લાગી કંકીસ પંક્તિ મેં બેટી કહતી કહેતી કે મહેનત કર કે આગે બઢું ઓર આપણે નજરિયે સુનિયા કોજને કા પ્રયત્ન કરુંગી એસ પ્રકાર બેટી આપણે ખુદ કે આત્મવિશ્વાસ આગે બઢના ચાતી હૈ ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર ત્રણ નિમ્નલિખિત શબ્દો કો ઉદાહરણ કે અનુસાર ઉચિત ક્રમમાં રખ કર અર્થપૂર્ણ વાક્ય બનાવીએ અહીંયા એક ઉદાહરણ આપેલું છે શબ્દ હૈ સેના ગર્વ હમે દેશ કી હમારે પર આડાવળા શબ્દ છે તેના આધારે વાક્ય બનાવેલું છે હમે હમારે દેશ કી સેના પર ગર્વ હૈ આવી રીતે ઉદાહરણ આવી રીતે ઉદાહરણ મુજબ શબ્દોને આધારે અર્થપૂર્ણ વાક્ય બનાવવાનું છે અહીંયા આપેલા શબ્દો છે તેના આધારે વાક્ય બનાવી શકાય શારીરિક સ્વાસ્થ્ય કે લીએ કસરત કરવી ચાહીએ બીજામાં છે શબ્દો આપેલા છે તેના આધારે વાક્ય બનાવીશું લડકા બાજારસે અચ્છી તરકારી લાયા तीजा છે શબ્દ આપેલા છે તેના આધારે વાક્ય બનાવો કિસી જાનવર કો મારના ભી અનુચિત હે ચોથા વાક્યમાં શબ્દ આપેલા છે તેને યોગ્ય ક્રમમાં ગોઠવી લખીશું तितલી કા રૂપ રંગ બડા મનોહર હોતા હે પાંચમા વાક્યમાં શબ્દ આપ્યા છે તેના આધારે વાક્ય બનાવીશુ બજાર મે લાલ ફૂલ મિલતે હે 6 पढને કાફી વેદાંત હે તેજ મે યોગ્ય ક્રમમાં ગોઠવી લખી શકાય વેદાંત पढને મે કાફી તેજ હે સાતમાં વાક્યમાં શબ્દ આપેલા છે તેના આધારે લખીશું વિવિધતામાં એકતા ભારત કી વિશિષ્ટતા હૈ પ્રશ્ન નંબર ચાર ઉદાહરણ કે અનુસાર વિલોમ શબ્દ કા વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે ઉદાહરણ આપેલું છે ધરતી તો અંબર વાક્ય પ્રયોગ કરેલો છે ધરતી પર હરિયાળી છા ગઈ અંબર મેં તારે ચમક રહે છે આ રીતે બંને શબ્દોના વાક્ય બનાવવાના છે પહેલું છે સુંદર તો કુરુપ વાક્ય બનાવી શકાય ગુલાબ કા ફૂલ સુંદર હૈ वह लड़की बहुत कुरूप थी मेहनती तो आलसी वाक्य बना भी किसान बहुत मेहनती था सेठ ने आलसी नौकर को नौकरी से निकाल दिया बाद सिर तो पैर वाक्य बना भी महेश ने सिर पर टोपी पहनी थी हाथी के पैरों तले चीटियां दब गई मित्र तो शत्रु वाक्य बना भी अच्छे मित्र हमें सही राह दिखाते हैं मूर्ख मित्र से बुद्धिमान शत्रु अच्छा है त्याराद पांचवों उजाला तो अंधेरा वाक्य बनावी सकाए सूरज उगने से धरती पर उजाला हुआ बिजली चले जाने से अंधेरा छा गया छठों से सुलभ तो दुर्लभ वाक्य बनावी सकाए शिक्षा का सभी के लिए सुलभ होना अति आवश्यक है पहाड़ी क्षेत्र में वाहन मिलना दुर्लभ है त्यार नकली तो असली वाक्य बनावीशू व्यापारी ने बच्चों को नकली सामान दे दिया असल जिंदगी में रिश्ते परफेक्ट नहीं होते आठव भलाई तो बुराई वाक्य बना भी संत सबके साथ भलाई करते हैं दुष्टों को दूसरे की बुराई करने में मज़ा आता है नौ भीतर तो बाहर वाक्य बना विशु कमरे के भीतर दो बच्चे थे दरवाजे के बाहर कुत्ता बैठा था दस पाना तो खोना वाक्य बना भी सफलता पाना सबको अच्छा लगता है कभी कभी जो अच्छा लगता है उसी को खोना पड़ता है तैयार बाद प्रश्न नंबर पाँच अ दिए गए वाक्यों का वचन परिवर्तन कीजिए एक मुझे किताब चाहिए मुझे किताबें चाहिए बे लड़कियों की आंखें सुंदर है लड़की की आंखें सुंदर है तन मैं कोई वस्तु खरीदना नहीं चाहता हूँ मैं कई वस्तुएँ खरीदना चाहता हूँ चार आप बाज़ार से अच्छी गुड़िया लाए हैं आप बाजार से अच्छी गुड़िया लाए हैं। पांच रात को तारा निकलता है रात को तारे निकलते हैं छ हमारे पास फूलों की टोकरी है हमारे पास फूल की टोकरी है सात वह घूमने जा रहा है वे घूमने जा रहे हैं। प्रश्न नंबर पांच ब उदाहरण के अनुसार वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण से तोता तो तोते बने वाक्य तो है तो हम अपने लखीये कुत्ता तो कूत्ते वाक्य बनाशू कूत्ता भोंक रहा है कूत्ते भोंक रहे है वधु तो वधु ए मंडप में वधु बैठी है सभी वधुए एक साथ मंदिर गई त्र रात तो राते रात को चोर आए थे सुरेश कई रातों से सोया नहीं था माता तो माता ए आर्य की माता ने कहानी सुनाई सभी माताओं को मेरा प्रणाम पाँच चीटी तो चीटियाँ रमेश को चीटी ने काट लिया मिठाई पर चीटियाँ चल रही थी स्त्री तो स्त्रियाँ मकान के कोने में स्त्री बैठी थी बाजार में बहुत सारी स्त्रियाँ थीं प्रश्न नंबर निम्नलिखित वाक्यों में से गुणवाचक विशेषण छांटकर कर में लिखिए एक रामू भला आदमी है अँ भला ए गुणवाचक है बे मुझे लाल सेब चाहिए अहियाँ लाल ये शब्द गुणवाचक है तरण रावण ज्ञानी था अँ ज्ञानी ए गुणवाचक है चार गुजरात समाचार दैनिक अखबार है अहियाँ दैनिक एक गुणवाचक है पांच फूल सुगंधित है अँ सुगंधित एक गुणवाचक विशेषण है त्यारद छ यह मद्रासी वानगी है मद्रासी गुणवाचक विशेषण है सात वह आदमी लंबा है अहियाँ लंबा एक गुणवाचक शब्द है आठ यह चिकना पदार्थ है चिकना एक गुणवाचक है नौ नीम का दातुन कड़वा है कड़वा गुणवाचक है दस पूर्वी दिशा से हवा चल रही है पूर्वी गुणवाचक है अग्न आप कमजोर लग रहे हैं कमजोर एक गुणवाचक है त्यार प्रश्न नंबर छह ब निम्नलिखित विशेषणों का निश्चित संख्यावाचक विशेषण और अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण में वर्गीकरण कीजिए अहियाँ કૌશમાં કેટલાક શબ્દ આપેલા છે તેના આપણે નિશ્ચિત સંખ્યાવાચક અને અનિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણમાં વર્ગીકરણ કરવાનું છે નિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણમાં લખી શકાય નવ આધા સબ ચોથા દેડ ઇકરા દુગુના તીનો આ રીતે નિશ્ચિતમાં લખી શકાય અને અનિશ્ચિતમાં કુચ્છ જ્યાદા થોડા કંઈ કતિપય કમજોર આવા બધા લખી શકાય ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર છ ક નિમ્નલિખિત કા ગુણવાચક વિશેષણ નિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણ ઓર અનિશ્ચિત સંખ્યાવાચક વિશેષણ મેં વર્ગીકરણ કર કે વાક્ય પ્રયોગ કરવાના છે અહીંયા પણ વિશેષણમાં વર્ગીકરણ કરી અને વાક્ય પ્રયોગ કરવાના છે એક ગુણવાચક વિશેષણ તેની અંદર ચતુર અને મીઠા આવશે વાક્ય પ્રયોગ કરી શકાય આર્ય ચતુર બાલક હે સે બહુત મીઠા હોતા હૈ ત્યાર પછી निश्चित संख्यावाचक विशेषण में ढाई दोनों वाक्य बनाशू आज ढाई लीटर दूध चाहिए हम दोनों सिनेमा देखने गए तीजू अनिश्चित संख्यावाचक कुछ थोड़ा सा वाक्य लखी सक कुछ लड़कों ने पर्यावरण बचाने का बीड़ा उठाया है महेश ने थोड़ा सा दूध पिया बाद प्रश्न नंबर सात ब शब्दकोश के आधार पर सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए सवाल नंबर एक शब्दकोश के क्रम में प्रथम आने वाला शब्द चुनिए। जवाब में लखी शक जड़ता ते पहलो शब्द आशे बै कक्षा शब्द के तुरंत बाद आने वाला शब्द तो कंगन आरबाद तीजू है ज्ञान शब्द के पहले आने वाला शब्द तो जंगल थे चार शब्दकोश के क्रम के मुताबिक सही जोड़ सही जोड आंगन कागज ज्ञान ए थे પ્રશ્ન નંબર સાત ક નિમ્નલિખિત શબ્દકો શબ્દકોષ કે ક્રમે લખીએ અહીંયા આપેલા શબ્દોને શબ્દકોષના ક્રમમાં લખવાના છે પહેલું થશે આંગન પછી ક્ષણિક જ્યોત જ્ઞાતા બાગ રાષ્ટ્રીય સન્માન અને હાટ આ રીતે લખી શકાય આ મુજબ આપણે આપેલા શબ્દોને શબ્દકોષના ક્રમમાં લખીશું ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર આઠ અ નિમ્નલિખિત વાક્ય પંક્તિઓ કા ભાવાર્થ લખીએ અહીં આપેલી પંક્તિના ભાવાર્થ લખવાના છે आपेली पंक्तियों ना जवाब में लखी शिकाए जिस तरह बाग में सुंदर फूल खिलते हैं उसी तरह मैं दुनिया रूपी बगीचे में खिलूंगी और अपने कार्यों से जीवन में सुगंध फैलाऊंगी जिस तरह तितली हवा में उड़ती है उसी तरह मैं भी प्रगति करती हुई अपनी मंजिल पर पहुंच जाऊंगी मंजिल पर पहुँच मेरा दिल नाच उठेगा और मैं खुश होकर गाने लग जाऊंगी त्यारबाद बढ़ूंगी लिखूंगी मैं मेहनत करूंगी अपने पांव चलकर मैं दुनिया को देखूंगी दुनिया को देखूंगी मैं दुनिया को समझूंगी આપોલી પંક્તિઓનો અર્થ લખી શકાય મેં પઢુગી લીખું ઓર મહેનત કર આગે બઢુગી મેં આત્મનિર્ભર બનુગી પઢ લિખ કર મેં દુનિયા કે વ્યવહારો કો દેખુંગી ઓર સમજૂગી ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર આઠ બ નિમ્નલિખિત ભાવર્થવાળી કાવ્ય પંક્તિ આ લીખીએ અહીંયા ભાવર્થ આપેલો છે તેના આધારે આપણે કાવ્ય પંક્તિ લખવાની છે મેં બેટી હું મેં આપણા વિકાસ કરુંગી મેં દૂસરો કા સહારા બનું ઉમે આશ્રય દૂગી મેં બેટી હું तो बेटी हूँ मैं बेटी मैं बनूगी, तारा बनूँगी तारा बनूंगी सहारा बनूंगी बेटी हूँ मैं बेटी त्यारबाद बीजू से जिस तरह आकाश में चांद चमकता है उसी तरह मैं धरती पर चमकूंगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाऊंगी चारों ओर मेरा यश फैलेगा मैं बेटी हूँ तो गगन पे चमके चंदा मैं धरती पे चमकूंगी धरती पर चमकूंगी मैं उजियारा करूंगी बेटी हूँ मैं बेटी त्यारबाद प्रश्न नंबर नौ अपनी राय दीजिए <perfektionic> बेटे के जन्म पर जो खुशी का माहौल होता है वैसा ही माहौल बेटी के जन्म पर होता है हाँ या नहीं क्यों जवाब में लखी शिका नहीं अक्सर बेटे के जन्म पर जो खुशी का माहौल होता है वैसा ही माहौल बेटी के जन्म पर नहीं होता है इसके पीछे कई सामाजिक और सांस्कृतिक कारण हो सकते हैं जैसे कि बेटों को अक्सर परिवार के भविष्य और वंश के वाहक के रूप में देखा जाता है जबकि बेटियों को अक्सर विवाह और परिवार के बाहर जीवन के लिए तैयार किया जाता है कुछ समाजों में बेटे को अधिक महत्व दिया जाता है और उनके जन्म पर अधिक जश्न मनाया जाता है हालांकि यह धारणा बदलने लगी है और कई लोग अब बेटियों के जन्म पर भी सम्मान रूप से जश्न मनाते हैं

આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો